Assalamu alaikum junior 2, how are you all? Beta, please open your English Nexus grammar. Yesterday I told you about two sounds of Y, that Y has also two sound. One it's a consonant sound and the other sound of Y is like that of I. I hope you have practiced that exercises and also completed your part A and B on your books as well. Now please open again page number 10. Today we are going to start its part C. Look at each picture. हर एक तस्वीर को देखें. Write the word for it. उसके लिए लफ्ज़ लिखें. Also write the sound of Y और Y की sound भी आपने लिखनी है. If you look the first picture is 2012. 2012 बेटा इट्स अ ईयर, ये साल है ना, साल को ये शो कर रहा है, तो इट्स साउंड ऑफ वाई. साउंड ऑफ वाई. नेक्स्ट पिक्चर इज स्काई. स्काई इट्स साउंड ऑफ आई. नेक्स्ट इज़ यॉन. यॉन होता है बेटा जब आप जैसे जमाई लेते हैं, मुंह खोलते हैं, थक जाते हैं या नींद आई हुई होती है. यॉन, तो इट्स अ साउंड ऑफ वाई. एंड द लास्ट पिक्चर इज़ यॉक. यॉक इट्स अ साउंड ऑफ वाई. नेक्स्ट पार्ट, राइट 15 वर्ड्स विद कॉन्सोनेंट साउंड ऑफ वाई. बेटा आपने 15 ऐसे वर्ड्स लिखने हैं जिनकी साउंड जो है वो कॉन्सोनेंट हो. कॉन्सोनेंट मीन्स विच हैव नो वॉइस, जिनकी आवाज़ नहीं होती. लाइक येस, योर, ईयर, यार्ड, यॉट, यॉक, यॉर्न, यू, योक, योक. एक ये यॉक जो है ये है जर्दी और एक है योक, YOKE, योक. यम, YAM, यम. नेक्स्ट यम, YUM, यम. यॉक, YAK, यॉक. यॉन, YAWN, यॉन. एंड द लास्ट वर्ड इज़ येलो, YELLOW, येलो. बेटा कंप्लीट these parts C and D on your book, and today I am giving you homework part E on page number 10. Write 5 words with sound of Y as I. बेटा आपने 5 ऐसी साउंड्स, ऐसे वर्ड्स लिखने हैं जिनकी साउंड जो है वो I की तरह है. जैसे वो लेटर, उसमें लास्ट लेटर जो है वो Y ही हो, ठीक है, एंडिंग साउंड Y ही हो, बट जो एंडिंग साउंड की जो Y की जो साउंड है वो I में आए. ठीक है. Please complete this chapter and also revised all the parts plus explanation. All right, take good care of yourself. Thank you so much. Allah Hafiz.